प्लेन में हर किसी को खिड़की वाली सीट बहुत पसंद होती है और अगर आपने प्लेन में सफर किया होगा तो आपने जरूर देखा होगा कि प्लेन की खिड़की में छोटे छोटे शीशे लगे होते हैं और उन शीशों में एक छोटा सा छेद होता है। वैसे दोस्तों प्लेन में मौजूद कोई भी छोटा सा छेद या दरार यात्रियों के लिए असुरक्षा का भावना पैदा कर सकता है, मगर क्या आपने कभी सोचा है कि ये छेद बना ही क्यों होता है? दोस्तों खिड़की पर मौजूद छोटा सा छेद हवा के प्रेशर को संतुलित करता है और इसके अलावा छेद खिड़की को अधिक दबाव के कारण शीशों को टूटने से बचाता है। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें।